वेलकम टू अल्फा ऑयल एंड गैस यूट्यूब चैनल। नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट सीबीटी अरामको इंटरव्यू प्रिपरेशन क्वेश्चंस फॉर क्यूएक्यूसी वेल्डिंग इंस्पेक्टर एंड क्यूएक्यूसी इंजीनियर। सो नाउ लेट मी स्टार्ट फ्रॉम क्वेश्चन, व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन अ कंज्यूमेबल इंसर्ट and backing ring in regard to pipe fabrications? The answer is, a consumable insert after welding becomes an integral part of the weld. A backing ring does not. The next question is, why we are vent hole put in reinforcement pad? तो एज ए वेल्डिंग क्यूसी हमें ये मालूम होना चाहिए पहले कि रीइन्फोर्समेंट पैड होता क्या है और क्यों यूज़ करते हैं। देखिए, रीइन्फोर्समेंट पैड जनरली हम लोग हाई प्रेशर लाइन के लिए यूज़ करते हैं, जहाँ मेल लाइन जब जा रही है वहाँ से अगर ब्रांच कनेक्शंस निकालना होता है तो हम लोग रीइन्फोर्समेंट पैड का यूज़ करते हैं। क्यों करते हैं? बिकॉज ऑफ लीकेज को रोकने के लिए, कि लीकेज ना आए ड्यू टू हाई प्रेशर। So the answer is to provide venting during welding and heat treating separations and to reveal leakage in the weld between the branch and main run of the pipe. तो इस तरह से हम लोग इसका reply देंगे interviewer को। The next question is, what are some ways of visually identifying piping material on the shop floor? The answer is through, we can easily visually identify through color code and stamping. The next question number 4 is, what is one of the serious fault with the use of MIG or mag welding of pipe joints, particularly in out of position welding? The answer is proper weld bevel, root gap, bore alignment, root fusion and excess penetrations. These are the points we can explain to the interviewer. The next question is, how would you ensure radiograph have been taken on a specific pipe weld? The answer is identification which have been entered on film and marking on pipes. देखिए, एज ए वेल्डिंग क्यू सी हम लोगों को एनडीटी का भी पार्ट को कवर करना होता है। तो इंटरव्यू में सीबीटी और एमको में हमारा क्वेश्चंस एनडीटी से भी रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो हम लोगों को एनडीटी पार्ट को भी बहुत केयरफुली रीड करना है, पढ़ना है, और उससे भी रिलेटेड क्वेश्चंस आता है। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि हमें वेल्डिंग क्यूसी है सिर्फ वेल्डिंग पार्ट ही हमें देखना है, इवन के साइट पर भी वेल्डिंग क्यूसी को ओवरऑल सब देखना होता है, एनडीटी का भी देखना है, आपको वेल्डिंग का भी देखना है। ठीक है, तो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ऑन वेल्ड रिक्वायरिंग 100% रेडियोग्राफ, व्हाट इज द मिनिमम नंबर ऑफ शॉट रिक्वायर्ड ऑन 3 इंच डाया मीटर पाइप? 3 इंच के पाइप डायामीटर के लिए कितना नंबर ऑफ शॉट्स के रिक्वायर्ड है? द आंसर इज 3 शॉट्स। द नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ शुड डायमेंशनल चेक बी मेड ऑन फैब्रिकेटेड स्पूल पीस? द आंसर इज जैक स्टैंड, वी ब्लॉक और अदर मेथड ऑफ सपोर्टिंग स्पूल pieces in level positions. The next question, number 8, what are some of precautions which should be taken when welding piping material of alloy material such as 1¼ chrome and 5 chrome etc? The answer is preheat, interpass temperature and post weld heat treatment requirement are to be complied with. तो इस तरह से इसका आंसर हम लोगों को इंटरव्यूअर को देने का है। द नेक्स्ट क्वेश्चन,
Number 9, what information should be contained in radiograph of a pipe weld? ये common questions है, किसी भी welding की उसी को आना चाहिए कि जब कुछ details होती है, जो details must be present on radiograph. Okay, क्या क्या होना चाहिए? Pentrometer, joint number, weld symbol, isometric number. These are the information should be mentioned on radiograph. Next है, what type of system should the inspector use for record keeping if assigned full time shop inspections of fabricated piping? The answer is use ISOS marked IOS showing location of X-rays etc. In addition, separate record should be maintained of welder performance showing number of X-rays, repair etc. The next is, what do you quality system audit evaluate? The answer is the degree of quality system conformance to establish requirements. देखिए अभी CBT में कुछ जो क्वेश्चंस है 2020 में जो पूछा जा रहा था, अभी कुछ क्वेश्चंस को और एडवांस किया है और भी बहुत सारे टॉपिक्स को लेकर क्वेश्चंस जो है पूछे जा रहे हैं, तो हमें ओवरऑल थोड़ा देखना है, इजी क्वेश्चंस सिर्फ नहीं देखना है, और भी कुछ टिपिकल क्वेश्चंस जो आ रहे हैं तो उस टाइप के भी क्वेश्चंस को हमको थ्रू आउट पढ़ना है, देखना है, तभी CBT का एग्ज़ाम क्लियर कर हो पाएगा. ठीक है, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, सऊदी अरामको हैज adopted द बेसिक फ्रेमवर्क एंड डिफिनेशन ऑफ द इंटरनेशनल क्वालिटी सिस्टम स्टैंडर्ड्स ISO 9000 सीरीज. दिस हैज बीन डन टू प्रोवाइड यूनिवर्सल अंडरस्टैंडिंग एंड इम्प्रूव कम्युनिकेशंस बिटवीन द कंपनी एंड प्रोस्पेक्टिव कॉन्ट्रैक्टर्स whose quality system is congruent with the ISO 9000 series. This describe the basic element of an ISO 9000 series quality program. तो आंसर क्या है? आंसर इज क्वालिटी मैनेजमेंट एंड क्वालिटी एश्योरेंस स्टैंडर्ड्स एज पर ISO 9000. नेक्स्ट है, क्वालिटी सिस्टम एज पर ISO 9001, 9002 एंड 9003. नेक्स्ट है, क्वालिटी प्लान गाइडलाइंस एज पर ISO 1005. द नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 13, व्हाट इज एन एसेंशियल वेरिएबल एज रिलेटेड टू अ वेल्ड प्रोसीजर स्पेसिफिकेशंस रिलेटेड टू ए WPS. ठीक है, द आंसर इज अ चेंज इन अ वेल्डिंग कंडीशंस दैट विल अफेक्ट द वेल्ड मैकेनिकल प्रॉपर्टीज. द नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन अ प्रोसीजर क्वालिफिकेशन रिकॉर्ड एंड अ WPS? द आंसर, ये कॉमन क्वेश्चंस है, मेनी टाइम्स इवन के अभी CBT से पहले भी सिर्फ आरामको के भी इंटरव्यू में बहुत बार पूछा गया है. द आंसर इज PQR. द PQR डॉक्यूमेंट्स व्हाट अकर्ड ड्यूरिंग द वेल्डिंग एंड टेस्टिंग ऑफ द टेस्ट ओपन. द नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, हीट इनपुट एज पर SMAW पर एज पर ASME सेक्शन 9 इज ए कॉम्बिनेशन ऑफ व्हाट टू इलेक्ट्रिकल कैरेक्टरिस्टिक्स एंड ट्रैवल स्पीड. एज पर SME सेक्शन फॉर स्मॉल प्रोसेस के लिए क्या होगा, हीट इनपुट के लिए क्या इलेक्ट्रिकल कैरेक्टरिस्टिक्स है, यही दो है, क्या है, वोल्टेज एंड एम्पेरेज. तो इसका आंसर वोल्टेज एंड एम्पेरेज होगा. द नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16, एक्सेसिव हीट इनपुट इज मेनली एट्रीब्यूट टू व्हाट पुअर वेल्डिंग टेक्निक ड्यूरिंग स्मॉल प्रोसेस. द आंसर इज एक्सेसिवली वाइड वीविंग. नेक्स्ट है, एंड स्लो ट्रैवल स्पीड.
The next question, number 17. What are the three potential sources of hydrogen encountered during a SMAU process? The answer is moisture in the metal and electrode coating. While elemental hydrogen in the base metal. इस तरह से हम लोग क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर देंगे. द नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट आर सेवरल लाइकली काउज ऑफ पोरोसिटी इन कार्बन स्टील वेल्ड्स यूजिंग द स्माउ प्रोसेस. द आंसर इज पुअर वेल्डिंग टेक्निक एंड इक्विपमेंट. नेक्स्ट है एक्सेसिव विंड. नेक्स्ट है मॉइस्चर एंड वेल्ड कॉन्टामिनेंट्स. क्वेश्चन नंबर 19, व्हाट डायमेंशन इज मेजर्ड टू डिटरमाइन द साइज ऑफ कॉनकेव फिलेट वेल्ड. आंसर इज थ्रोट. क्वेश्चन नंबर 20, यूजिंग जीटीए प्रोसेस डिस्क्राइब व्हाट हैपेंड टू वेल्ड विदाउट प्रॉपर पर्जिंग और बैक गजिंग ऑन एसएस मटेरियल. द आंसर इज ऑक्सीडेशन एट द आईडी यानी सगरिंग. तो इस तरह से इसका रिप्लाई देना है. ये भी क्वेश्चन मोस्ट ऑफ द टाइम रिपीटेड है, पूछा गया है और भी इवन के गल्फ इंटरव्यू में कुछ लड़कों से पूछा गया है ये क्वेश्चन जीटाउ प्रोसेस के लिए. द नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेम थ्री ऑफ द फाइव मैकेनिकल टेस्ट इन ASME सेक्शन 9 इम्प्लाइड फॉर प्रोसीजर एंड परफॉर्मेंस क्वालिफिकेशंस. देखिए इस क्वेश्चन को दूसरे तरफ से भी पूछा गया है कि सऊदी अरब को में ही पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 21 को इस तरह से भी कि व्हाट आर द मैकेनिकल टेस्ट फॉर PQR. उसका भी आंसर इसी तरह देना है जो सेम है. क्या है आंसर मैकेनिकल टेस्ट क्या क्या है होता है PQR के लिए भी? टेंशन गाइड बैंड टेस्ट, फिलेट वेल्ड, नॉच टफनेस एंड स्टड वेल्ड टेस्ट. तो मैकेनिकल टेस्ट में जो अगर PQR के लिए जो पूछता है तो उसके लिए हम लोग बोलते हैं ना टेंसाइल टेस्ट, बैंड टेस्ट, हार्डनेस टेस्ट, टफनेस टेस्ट. ठीक है, तो इसका आंसर आपको क्वेश्चन नंबर 21 का क्या देना है, टेंशन गाइड बैंड, फिलेट वेल्ड, नॉच टफनेस एंड स्टड वेल्ड टेस्ट एज पर ASME सेक्शन 9. क्वेश्चन नंबर 22, एज पर ASME B31.3 एज्यूम लेटेस्ट एडिशंस नेम थ्री ऑफ द फोर कैटेगरी ऑफ फ्लूइड सर्विस. ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है. आपको एज ए वेल्डिंग QC हमें मालूम होना चाहिए कि कौन कौन सा कैटेगरी की फ्लूइड सर्विस जो है होती है. तो कौन कौन सी है फ्लूइड सर्विस कैटेगरी की? कैटेगरी डी, कैटेगरी एम एंड हाई प्रेशर एंड नॉर्मल कैटेगरी. दीज आर द कैटेगरीज. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 क्या है, एज पर B31.3 हु इज रेस्पॉन्सिबल फॉर क्लासिफिकेशन ऑफ सर्विस टू अ गिवन कैटेगरी. द आंसर इज द ऑनर. सिंपल इसका आंसर है द ऑनर. क्वेश्चन नंबर 24, एज पर ASME B31.3 assume latest additions what are the RT requirements for socket weld in sever cycle service. The answer is none. इसके लिए कोई भी RT requirement नहीं है. Question number 25, relating to the above questions give good reason why random RT of socket weld is recommended. The answer is both cross welding defect and poor quality welder can be identified with repair and corrective action taken and gap can be verified. As a welding QC, socket weld के लिए बहुत important क्या है, gap का सॉकेट वेल्ड की गैप को भी हम लोगों को वेरीफाई करनी होती है, चेक करना होता है. फिटअप के टाइम जब आप जाइएगा तो सॉकेट वेल्ड के केस में आपको गैप मस्ट बी चेक. ठीक है, और इसी में एक क्वेश्चन ये भी पूछता है
वेल्डिंग की उसी से क्वेश्चन जनरली पूछा जाता है कि सॉकेट वेल्ड जो है आपका जो वेल्डिंग कंप्लीट होती है कितने पास में होती है। तो क्या कहता है, इसका आंसर क्या है, एटलीस्ट मस्ट बी टू पासेस, ठीक है, दो पास से कम में उसकी वेल्डिंग कंप्लीट नहीं करना है। ओके, इस तरह से सॉकेट वेल्ड में ये इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में आई विल कम विथ न्यू अपडेट्स।